कितने प्यारे हैं ये गोल गोल जो है। कौन सी? अभी रिजल्ट टाइम पर मोबाइल मेरा अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। व्लॉग का स्टार्ट करते हैं। अभी मैं अपने बच्चों के साथ आई हुई शॉपिंग करने के लिए। मेरे हस्बैंड की बर्थडे है, तो तीनों बच्चों ने मुझे काफ़ी दिनों से मुझे कहे थे कि हमने गिफ्ट लेने हैं, लेकिन मैं ना टाले जा रही थी और आज ना तीनों ने मुझे पकड़ लिया कि अभी और इसी वक्त हमारे साथ जाएं, और मैं आ गई इनके साथ। तो इन्होंने ना तीनों ने एक एक चीज़ जो है अपनी घर से ना सेलेक्ट कर ली थी। एक भाई ने परफ्यूम लेने हैं, एक ने कपड़े लेने हैं, और एक कह रहा था मैंने वॉच स्टार्ट लेने हैं। और यहाँ पे सबसे पहले हम यही देखने आ रहे हैं। और यहाँ पे तलहा को अपने लिए एक वॉच पसंद आ गई थी। मुझे कहे जा रहा था मम्मा मुझे भी लेके दे दें। फिर कहने लगा चले मम्मा मेरे फ़ाइनल हो रहे हैं, तो मुझे फ़ाइनल के बाद ना आपने ये गिफ्ट कर देने हैं। और उसके बाद फिर हम लोग आ गए थे बाकी बर्थडे की चीज़ें लेने के लिए। बच्चों ने यहाँ से कुछ बलून वगैरह और जिस पे लिखा होता है हैप्पी बर्थडे वो ढूंढ रहे थे चीज़ें, तो हम लोग वो देखने आए हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ सबसे पहले लाइक सब्सक्राइब शेयर और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दिया करें और वीडियो को फुल वॉच किया करें। बस जी यहाँ पे हमने शॉपिंग की। उसके बाद फिर हम लोगों ने लिए कपड़े। फिर हम लोग आ गए घर पे। घर पे आते ही तलहा और अजवत जो है वो शुरू हो गए बलून बनाना, और उज़ैर साहब जो है वो एकेडमी में चले गए कि क्योंकि उज़ैर के ना इस दफ़ा बोर्ड्स के होने लगे हैं 9th में, तो उसको एकेडमी की कोई छुट्टी नहीं है। अच्छा, ये जितने भी गुब्बारे इन्होंने बनाए ना सारे अपने मुंह से फूक भर के ना तो फैलाए हैं। तो मुझे बाद में इतना अफसोस हो रहा था कि मैं बाज़ार से ना वो पंप ले आती जिसके ज़रिए से जल्दी जल्दी से बलून में हवा भर जाती है। बहरहाल जी ये तो मुझे याद नहीं रहा, अब इस बात को यहीं छोड़ते हैं। और ये जी लेके आए थे हैप्पी बर्थडे वाली। अच्छा, ये जो ना सारी डेकोरेशन कर रहे हैं और बलून्स वगैरह जो उन्होंने बनाए हैं ये ऊपर वाले पोर्शन में बनाए हैं, नीचे वाले पोर्शन में नहीं बनाए कि हमारा ना सारा सरप्राइज़ जो है वो ख़त्म हो जाएगा। बस जी मैंने वहाँ बच्चों की तैयारियां देखी और उसके बाद मैं आ गई नीचे अपना काम करने के लिए। और मैं यहाँ पे आज के साथ बिरयानी की रेसिपी शेयर करूँगी। चिकन बिरयानी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। मैंने चिकन को सबसे पहले वॉश किया और इसका ना सारा पानी जो है मैंने निकाल के रख दिया है। और यहाँ पे मैंने इसमें 1 चम्मच जो है वो सॉल्ट की डाली है, लाल मिर्चें डाली हैं इसमें, और धनिया पाउडर डाला है इसमें, थोड़ा सा मैंने इसमें हल्दी डाली है, ज़ीरा डाला है मैंने इसमें, अजवाइन डाली है, काली मिर्च डाली है, और साथ ही मैंने इसमें एक बिरयानी साशे मसाला जो है वो डाल दिया है। और लहसुन का पेस्ट इसमें मैंने थोड़ा सा ज़्यादा डाला है, और दही मैंने डाला है। दही के तकरीबन मैंने इसमें 1.5 कप डाला है। उसके बाद मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया और फिर इसको तकरीबन 2 घंटे के लिए ना मैंने रख दिया है। और 2 घंटे से तकरीबन ज़्यादा ही टाइम हो गया था क्योंकि मुझे ना और भी काम देखने थे साथ साथ, तो टाइम तकरीबन 2.5-3 घंटे हो गए थे। उसके बाद मैंने चावल ले लिए हैं। चावल मैंने लिए तकरीबन 7 गिलास, और इनको भी मैंने भिगो के रख दिया। मैं जब भी चावल बनाती हूँ ना तो इनको भी मैं तकरीबन 1.5 घंटा से ज़्यादा ही भिगो के रखती हूँ। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे टमाटर प्याज वगैरह सारी जो है काटना शुरू कर दिए थे। बाकी तैयारी जो थी बिरयानी की वो मैंने करना शुरू कर दिया है। अच्छा, मैंने यहाँ पे ना आधा किलो टमाटर लिए थे। फिर मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे कम है, फिर मैंने 2 टमाटर और ले लिए थे। 3 मैंने बड़े साइज़ के प्याज लेके तो इनको रफली मैंने ना कट कर लिया था। चलिए, जो मैं आज बिरयानी बना रही हूँ ना ये भी मेरे तीनों बच्चों ने फरमाइश की थी कि मम्मा बाबा की बर्थडे है, तो बाबा की बर्थडे पे ना आपने बिरयानी बनानी है, और बाबा की बर्थडे ना हम बहुत स्पेशली जो है वो सेलिब्रेट करेंगे। और इन्होंने ना अपने बाबा को कुछ भी नहीं बताया, और सारा ये जो कर रहे थे ये अपने पॉकेट मनी से ही कर रहे थे। तीनों भाई काफ़ी दिनों से ये अपनी पॉकेट मनी मेरे से लेते थे और उसको जमा करते थे, अपनी चीज़ें नहीं लेते थे। बहरहाल जी यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे मैंने पानी जो है रख लिया चूल्हे के ऊपर। इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा ऑयल, साबुत ज़ीरा डाला है, कड़ी पत्ता डाला है, बादियान के फूल 2 डालनी है, मोटी काली इलायची डाली है मैंने 1, दालचीनी के 3 टुकड़े मैंने डाल दिए हैं, लौंग 4-5 डाले हैं, साबुत काली मिर्च मैंने इसमें डाली है, पुदीना डाला है, हरा धनिया डाला है,
और थोड़ा सा मैंने इसमें साबुत धनिया डाला है और थोड़ा सा मैंने इसमें सिरका डाला है। आप यकीन करें इस तरह इतने खुशबूदार चावल बनते हैं, इतने मज़े के। और सॉल्ट भी मैंने इसमें डाला है, सॉल्ट मैंने तकरीबन 2 चम्मच डाले हैं इसमें। तो इस तरह ना ये बहुत मज़े के खुशबूदार बिरयानी के लिए जो चावल उबलता है ना वो तैयार होता है। यहाँ पे चावल जो उबल गया, मैं चेक कर रही थी कि ये कितने ज़्यादा, तकरीबन यहाँ पे ना ये 80% जो है वो उबल चुके हैं। तो मैंने इनमें से पानी जो है वो निकाल दिया है। और बिरयानी बनने से पहले ना इन चावलों की इतनी ज़्यादा खुशबू है, पूरे घर में इतनी खुशबू है कि मैं सच कह रही हूँ। जो भी मेरी ये वीडियो देख रहा है प्लीज़ आप एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को, आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। चलें जी, चावल उबल गए हैं, उनको मैंने निकाल लिया है स्ट्रेनर में। और यहाँ पे मैंने ऑयल लिया है, इसमें मैंने जो प्याज काट के रखे हैं वो डाल दिए हैं और प्याज को मैंने ब्राउन किया। जब प्याज अच्छे से ब्राउन हो गया ना, इसमें मैंने सारा चिकन जो मैंने रखा था 2 घंटे के लिए वो मैंने इसमें डाल दिया और इसकी ना हाई फ्लेम पे मैंने बुनाई की है। और जब चिकन का और दही का पानी जो है ना वो ड्राई हो गया था, उसके बाद मैंने इसमें टमाटर जो काट के रखे हैं, हरी मिर्चें और हरा धनिया वो डाल दिया है। इसको मैंने अच्छे से मिक्स किया और फ्लेम को ना मैंने हाई रखा हुआ है। फिर मैंने इसको कवर करके रख दिया है। तकरीबन 5-6 मिनट के बाद ना इसका सारा पानी टमाटरों का भी जो है वो ड्राई हो गया है, ऑयल जो है सेपरेट होना शुरू हो गया है। अच्छा, मैंने ना इसमें आलू बुखारे और इमली भी डाली है, शायद वो जो वीडियो है मैं यहाँ पे डालना भूल गई। तो मैंने फिर इसमें पानी डाल के इसको कवर करके रखा। तो यहाँ पे देखें सारा पानी जो है ड्राई हो गया है, चिकन जो है अच्छे से गल गया है। जिस पतीले में मैंने चावल उबाले हैं ना उसी पतीले में मैंने ये चिकन कौरमा जो बिरयानी के लिए बनाया है वो डाल दिया है। और उसके बाद मैंने जो चावल उबाल के रखे हैं वो सारे इसमें डाल दिए हैं। और चावल इतने ज़्यादा हो गए थे, पतीला ना बिल्कुल भर गया था, चावल एक किस्म के बाहर आ रहे थे। और यहाँ पे जी मैं बिरयानी को दम देने लगी हूँ। दम देने से पहले मैंने इसमें चाट मसाला डाला है, काली मिर्च मैंने डाल ली है, फूड कलर डाला है और ब्राउन प्याज मैंने इसमें थोड़ा सा डाला है, पुदीना, हरा धनिया, हरी मिर्चें डाल के और साथ ही मैंने एक टमाटर काट के उसके स्लाइस मैंने इसके ऊपर रख दिया है। मैंने ना पहले कहा था कि प्याज भी काट के मैं इसमें थोड़ा सा डाल दूँगी, लेकिन वो ना मेरे बच्चे इतना पसंद नहीं करते हैं। दम यहाँ पे जी हो गया है माशाल्लाह माशाल्लाह से। इतनी ज़्यादा मज़े की बिरयानी बनी है। आप लोग ट्राई करके ना मुझे ज़रूर बताइएगा। चलें जी, अब ऊपर वाले पोर्शन में आते हैं। मेरे हस्बैंड जो है वो आ गए थे और ये देखें ये मेरे बच्चों ने सारी जो डेकोरेशन की है माशाल्लाह से इतनी ज़्यादा इन्होंने मेहनत की है, आप यकीन करें पूरा दिन बेचारे लगे रहे हैं और रात को 11 बजे तक ये लोग ऐसे ही तैयारी करते रहे हैं। इनको समझ नहीं आती, जितनी जितनी चीज़ें इनको समझ आ रही थी ना उतनी उतनी कर रही हैं। फिर इन्होंने केक भी मंगवा लिया था और कैंडल्स भी लगा ली थी। और यहाँ पे ये स्मोक छोड़ रहे हैं, तीनों भाई अपना अपना लेके आए थे, लेकिन तलहा का ना शायद ख़राब था या क्या उसका नहीं हुआ। ज़हर और अजवत जो है ना वो खुश हो रहे थे। बहरहाल जी इतनी ज़्यादा मेरे बच्चों ने ये खुशी किया, इतना ज़्यादा एंजॉय किया अपने बाबा की बर्थडे को। तीनों भाइयों ने माशाल्लाह माशाल्लाह से गिफ्ट भी लिए हैं अलग अलग। तीनों ने अपने बाबा के लिए गिफ्ट लिए हैं, अजवत ने कपड़े ले लिए थे और तलहा ने परफ्यूम मंगवा लिया था। और माशाल्लाह से ये इतने तेज़ हैं और इन्होंने ना परफ्यूम जो मंगवाया ना मुझे भी नहीं बताया, अपने चाचू के ज़रिए से मंगवाया था। चाचू के कह के ना तो ये परफ्यूम लेके आए थे और मुझे ना इन्होंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था। बर्थडे सेलिब्रेट करने से कुछ टाइम पहले तला ने मुझे बताया, मामा ये देखने परफ्यूम मेरा, मैं बाबा के लिए ये गिफ्ट लेके आया हूँ। और आज की वीडियो यहीं तक है। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।